हॉट गार्लिक सूप दोस्तों देखो बन रहा है चिकन हॉट गार्लिक फ्राई हो गया भाजी वगैरह और मसाला क्या बना रहे भाई चिकन हॉट गार्लिक सूप देखो चिकन हॉट गार्लिक या अंडा डाल देते हैं चिकन हॉट गार्लिक सूप तो ये हो गया है चिकन हॉट गार्लिक सूप अभी आपको देखा था दोस्तों ये देखो हो गया दोस्तों अभी इसमें आएगा वीडियो को लाइक करें शेयर करें दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों।